क्या कभी धरती पे हीरो की बारिश हो सकती है? लेकिन सुनने में बड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन हमारे सोलर सिस्टम में कुछ ऐसे ग्रह हैं जहाँ पर हीरो की बारिश होती है, जैसे जुपिटर। लेकिन सवाल आता है जुपिटर पर ऐसा क्यों होता है, धरती पर क्यों नहीं? ऐसा इसलिए क्योंकि जुपिटर बहुत बड़ा गैस का गुब्बारा है जो कि पृथ्वी से 13 गुना बड़ा है। जुपिटर के एटमॉस्फेयर में मीथेन बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है और वहाँ पे थंडर बहुत ज्यादा आता है, जिससे बिजली बहुत कड़कते है। बिजली इस मीथेन गैस को कार्बन में ब्रेक कर देता है और जुपिटर के बहुत एटमॉस्फेयर और प्रेशर की वजह से जो कार्बन है वो हीरे में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन सवाल आता है धरती पर क्यों नहीं? धरती पर एटमॉस्फेयर और नाइट्रोजन की मात्रा ज्यादा है और एटमॉस्फेयर में प्रेशर कम।